एक गांव में कपड़े का बहुत बड़ा ताजर रहता था। आसपास के गांव के लोग उसकी दुकान पर कपड़े खरीदने आते थे। आसपास के गांव में कपड़े की कोई दुकानें नहीं थी, इसलिए कभी-कभी सेठ खुद भी कपड़े बेचने जाया करते थे। एक बार सेठ गांव कपड़े बेचने गया था। वहां से लौटते वक्त वो एक दरख्त के नीचे आराम करने बैठ गया और थोड़ी ही देर में उसे नींद आ गई। जब वो नींद से जागा तो उसने अपने आसपास तोतों का झुंड देखा। सेठ इतने प्यारे तोतों को देखकर बहुत खुश हुआ। उसे तोते बहुत पसंद आए और उसने सोचा कि क्यों ना एक तोता अपने साथ ले जाऊं, तो घर के लोग तोते को देखकर बहुत खुश होंगे। ये सोचकर सेठ ने एक तोते को पकड़ लिया। सेठ तोते को अपने घर ले आया और उसने तोते के लिए सोने का एक पिंजरा बनवाया और खाने के लिए एक कटोरी बनवाई। तोता सोने के पिंजरे में रहने लगा और उसे उसकी मनपसंद चीजें मिलने लगी। सेठ के घर वाले तोते से बातें करते, आहिस्ता आहिस्ता तोता बोलना भी सीख गया। तोते के साथ बातें करने में सबको मजा आने लगा। एक दिन सेठ को गांव से कपड़े के ऑर्डर आए और उसने खुद ही जाने का फैसला किया और तोते से बोला, तोते मियाँ, मैं तुम्हारे गांव जा रहा हूँ। रास्ते में तुम्हारे रिश्तेदारों से भी मिलूंगा। अगर तुमने कोई पैगाम भिजवाना हो तो बताओ। सेठ जी, उनसे कहना कि तोता भूखा प्यासा नहीं है और सोने के पिंजरे में रह रहा है। सेठ गांव चला गया और लौटते वक्त उसी दरख्त के नीचे आराम करने के लिए लेट गया। तभी तोतों का एक झुंड सेठ पर टूट पड़ा और उसे चोंचे मारने लगे और उनमें से एक तोता बोला, तुम हमारा तोता पकड़ के ले गए थे, अब वो किस हाल में है? अरे सब्र करो, मेरी बात सुनो। तोता भूखा नहीं है और ना ही प्यासा है, और तो और वो तो मजे से सोने के पिंजरे में अपनी जिंदगी बसर। ये सुनकर सारे तोते जमीन पर गिर गए। सेठ ने आगे बढ़कर देखा और तोतों को हिलाया जुलाया, मगर तोते ऐसे पड़े थे जैसे वो हैरानगी से गिरे हों और मर गए हों। सेठ जब वापस आया तो तोते ने सेठ को देखते ही अपने रिश्तेदारों का हाल पूछा। सेठ ने जवाब दिया, जब मैंने इन्हें तुम्हारा हाल सुनाया तो वो सब हैरान होकर जमीन पर गिर गए। ये सुनकर तोता भी पिंजरे में गिर पड़ा। ये देख सेठ हैरान हुआ और पिंजरे का दरवाज़ा खोलकर तोते को हिलाया, मगर तोता ना हिला। तो सेठ ने तोते को निकालकर बाहर रख दिया। मौका पाते ही तोते ने पर फड़फड़ाए और सेठ से बोला, सेठ जी, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। मुझे मेरे माँ बाप का पैगाम मिल गया है और मैं उनसे मिलने जा रहा हूँ। आपका पिंजरा भले ही सोने का था, मगर मेरे लिए वो जेल ही थी। तोता उड़ता हुआ अपने जंगल, माँ बाप और रिश्तेदारों के पास पहुँच गया। तोते को वापस आते देखकर सब खुश हो गए और सब मिलकर हंसी खुशी रहने लगे।